किसान वीरों सत श्री अकाल, मेरा नाम है दर्शन सिंह और आपका फार्मिंग लीडर चैनल पे वेलकम करता हूं। किसान वीरों, आज मैं आपको एक शानदार पशुधन दिखाऊंगा। साथ के साथ हमारे सर सर्विस भी करते हैं पुलिस में और साथ के साथ पशुपालन का भी काम करते हैं। तो सर सबसे पहले तो आप अपने बारे में बताएं। मैं सुखविंदर सिंह हूँ, गांव छोटी कोड़ी, तहसील नारायणगढ़, डिस्ट्रिक्ट अम्बाला। और सर आप साथ साथ इसके सर्विस भी करते हो हरियाणा पुलिस में? हाँ जी सर, मैं हरियाणा पुलिस में हूँ। तो सर आपको पशुपालन का फिर शौक कैसे पैदा हुआ, मतलब कि पशुपालन भी किया जाए? ये तो हमारा शुरू से ही काम है पशुओं का। हमारे माता पिता भी ये पशु रखते थे, हम भी पशु रखते हैं। मतलब कि इस लेवल पे रखने का कैसे मन बना भी, मतलब कि अच्छे पशु रखने और उनको अच्छी ब्रीडिंग करनी? ये तो हमारे दोस्त हैं जो अपने प्रदीप, ये लालपुर से हैं। ये भी मैसों का काम करते हैं, इन्होंने मेरे को ये काम सिखाया है इसके बाद। तो सर जी आपको भी नमस्कार। नमस्कार सर। तो सर मतलब कि आप दोनों मिलके पशुपालन काम करते हो? हाँ जी, वैसे ये दोस्त है, वैसे मिल के नहीं, वैसे जो पशु अच्छा लगता है वैसे खुद जाके लेके आते हैं। दोनों साथ में जाते हैं, जो अच्छी क्वालिटी का पशु होता है वही निकालते हैं। तो किसान वीरों, बाकी की बातें हम बाद में करेंगे, पहले मैं सर का बहुत शानदार पशुधन दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं मुर्रा नस्ल की बहुत ही शानदार बफेलो हमारे सामने है। इसको पास से कवर करें, जो इसकी अडर की क्वालिटी है उसको वो भी आप पास से कवर करें। तो किसान वीरों, अभी दोपहर का समय है, लगभग 2 बजे का। अभी मिल्किंग का समय नहीं हुआ है, इस कारण अडर की क्वालिटी इतनी नहीं है। तो आप देख सकते हैं जो इसकी मिल्क वाइन है वो भी आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं। इस भैंस के बारे में बताएं, ये आपने कहाँ से ली थी, ये कितने दूध वाली है जी? ये हम डिस्ट्रिक्ट जींद धनौरी से लेके आए हैं और ये मेरे पास 3rd लैक्टेशन में है और ये 20+ दूध दे रही है अब। और 20+ दूध? हाँ जी सर, 1 महीना 20 दिन की ब्याई हो गई है और M29 का कटड़ा है इसके नीचे। इसका आप काफ भी तैयार कर रहे हो जी? काफ तैयार कर सर इस काफ की इतनी उम्र हुई है जी? 1 महीना 20 दिन का हो गया है ये 7 नवंबर को ब्याई थी, दिवाली वाले दिन। ठीक है। हाँ जी सर। सर सीमन आप कौन से यूज़ करते हैं जहाँ तक? हम हिसार से जो वहाँ से मंगवाते हैं सारे, मतलब कि सरकारी जो कि अच्छे रिजल्ट वाले सीमन होते हैं, अच्छे बुलों वाले। जी सर। तो आप जो नए पशुपालक हैं उनको क्या मैसेज देना चाहोगे भी, किस प्रकार के सीमन यूज़ करने चाहिए? हम तो ये कहते हैं अभी अच्छे पशु रखो और अच्छा ही क्वालिटी का ही सीमन यूज करो। तो सर मैं आपका बाकी पशुधन भी देखना चाहूँगा। तो दोस्तों ये था एक M29 का एक शानदार रिजल्ट। तो इसके साथ साथ सर मैं आपकी एक और बफेलो यहाँ पे देख पा रहा हूँ, तो इसको पास से कवर करें। जो इसकी अडर की क्वालिटी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही शानदार है। थनों का स्पेस काफ़ी शानदार है। तो सर इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं। ये हम सुरेंद्र सनसनीवाल के पास से लेके आए हैं और ये 18 के करीब, 17-18 के करीब दूध है इसके नीचे भी M29 का काल्फ है। अच्छा, M29 का ही टीका लगा हुआ था इसको भी सर। तो सर अमूमन जब भी आप एक भैंस लेने जाते हैं तो मुझे बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि कौन से ब्यांत की हमें भैंस लेनी चाहिए। आप अपने एक्सपीरियंस से क्या कह सकते हैं इसमें? हम तो जी टॉप क्वालिटी की देखते हैं, 3rd, 2nd, 1st। हाँ जी, मतलब स्टार्टिंग के 3 ब्यांत ही आप देखते हो? तो और आपका पशुधन मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। सर ने एक से एक बढ़ के एक मुर्रा नस्ल के पशुधन यहाँ पे रखा हुआ है। जो हमारा अम्बाला ज़िला है उसमें इतनी मुर्रा नस्ल नहीं पाई जाती है, लेकिन फिर भी सर ने पूरे हरियाणा से लगभग इकट्ठे किए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो इसकी अडर की क्वालिटी है बहुत ही शानदार है। जो थनों का स्पेस है वो देख सकते हैं आपके सामने है, और जो इसकी मैं आपको इसके साथ साथ जो थनों की लंबाई है वो भी आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार की अडर क्वालिटी की भैंस है। इसके अलावा मैं इसका साथ जो इसके पुट्ठे की हम चौड़ाई और देख सकते हैं पीछे की तरफ निकला हुआ अडर है। और सर इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं। ये हम पंजाब से लेके आए हैं, फरीदकोट डिस्ट्रिक्ट से। फरीदकोट डिस्ट्रिक्ट से? पंजाब में भी आप पहुँच चुके हो भैंसे लेने? पंजाब से लेके आए हैं जी। ये 2nd लैक्टेशन में है, 20 किलो दूध है अब इसका, जरा है 2 महीने की ब्याई हुई है। 20 किलो दूध अभी भी दे रही है? 20 किलो दूध है पूरा। तो सर ये भैंस आपको कितने की मिली थी अमूमन? ये 1,65,000 की लेके आए थे। 65,000 की? तो सर इसने यहाँ पे आके मन लगा लिया था आपके यहाँ? हाँ, ये 2 महीने तो हमारे पास कुछ खाया नहीं, उसके बाद ये हम यहाँ पर रच गए। इसी लैक्टेशन में लेके आए हो सर आप? हाँ जी, इसी में लेके आए। सर आप अपने पशुपालन के बारे में बताएं। आपका पशुपालन किस हिसाब का है, यानी कि आप दूध वगैरह सेल करते हो, साथ के साथ सेल परचेज भी आप देखते हो? हम दूध की, अपनी डेयरी अवीटा की, हम दूध भी सेल करते हैं और सेल परचेज का काम भी करते हैं, अगर हमें कोई ठीक रेट मिल जाए। यानी कि आपको अच्छा प्राइस कोई ऑफर करे तो आप सेल कर देते हो? सर इनमें से कौन कौन सी सेल के लिए अवेलेबल है सर, आप बताना चाहिए। एक यही है जी और 2 मैसें और हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि लगभग 2 महीने की ब्याई हुई भैंस है और ये सेल के लिए भी अवेलेबल है। और जो इसकी मैं अडर की क्वालिटी है वो साइड से हम कवर करना चाहेंगे। तो देख सकते हैं जो इसकी अडर की क्वालिटी है वो आपके सामने है। सर जो इसकी सींग की क्वालिटी है वो भी आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं, और इसके साथ साथ जो इसका पुट्ठे की चौड़ाई है वो भी मैं इसके साथ साथ आपको कवर करना चाहूँगा यहाँ पे।
काफ़ी हाइट की झोटी है और इसके साथ साथ इसके जो पुट्ठे की चौड़ाई भी काफ़ी। सर इसने अब तक इतना दूध किया जी? इसने 12 किलो दूध दिया है। और फर्स्ट लैक्टेशन हाँ, में फर्स्ट लैक्टेशन में 4 दांत झोटी है। 4 दांत झोटी है, 12 लीटर तैयार है इसका। हाँ जी, हाँ जी, 10-12 इतना दूध तैयार है। तो किसान वीरों ये भैंस भी सेल के लिए अवेलेबल है। आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार है, मुर्रा नस्ल की भैंस है और इसकी जो अडर की क्वालिटी है वो आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं और जो थनों का साइज़ है काफ़ी शानदार है। और इसके साथ साथ में इसके पुट्ठे की चौड़ाई और इसके जो मुर्रा के करैक्टर में देखा जाता है वो भी आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं। काफ़ी शांत स्वभाव की भैंस है। सर इसके भैंस के बारे में आप हमें बताएं। ये थर्ड लैक्टेशन में है। ये डिस्ट्रिक्ट भिवानी से लेके आए हैं हम, सिवानी खेड़ा से। सर इसको कितना समय हो चुका है ब्याई को? को 2-2.25 महीने हो गए हैं और कटड़ी नीचे है इसके और 16 किलो दूध अब हाजिर है इसका। तो जो भी मेरा किसान वीर इस भैंस में इंटरेस्टेड है तो सर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो सर अपना एक कांटेक्ट नंबर आप ज़रूर बताएं हमें। 9416211325। और इसके अलावा सर आप अपना पता भी ज़रूर बताएं या कोई भी यहाँ पर आके देखना चाहता हूँ। गांव छोटी कोटी, तहसील नारायणगढ़, डिस्ट्रिक्ट अम्बाला, हरियाणा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मुर्रा नस्ल की भैंस ये सेल के लिए अवेलेबल है। अगर कोई भी दोस्त मेरा इंटरेस्टेड है तो सर से आप संपर्क कर सकते हैं। जो इसकी अडर की क्वालिटी है वो आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं। तो सर इसने पी किल्ड कितना दिया था आपके पास आके? इसने 17 किलो दूध दिया है और अब 15-16 किलो दूध इसका अभी भी हाँ जी, तैयार है। जी सर। तो सर इसके अलावा मैं आपकी एक और यहाँ पर शानदार भैंस देख पा रहा हूँ। इस भैंस के बारे में आप सर हमें बताएं। ये सेकंड लैक्टेशन में है जी और कटड़ा नीचे है इसके। 15 दिन की ब्याई है, 15 किलो दूध है। ये हम जींद से, डिस्ट्रिक्ट जींद से लेके आए हैं जी। ये भी सेल के लिए अवेलेबल। इसको थोड़ा सर ला के दिखाएं, आप इसको भी खोल लें एक बार। आप देख सकते हैं एक और हर के पास एक और भैंस अवेलेबल है सेल के लिए। तो आप देख सकते हैं जो इसकी साथ की साथ सींग की क्वालिटी और जो इसकी थनों की क्वालिटी है वो आप यहाँ से मेज़र कर सकते हैं। अभी दोपहर का समय होने के कारण अडर की क्वालिटी इतनी बनी नहीं है। सर इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं, इसने कितना दूध दिया था ये आपके पास? इसने 20 किलो दूध दिया है। सेकंड लैक्टेशन में है अभी ये। अभी कितना समय हो चुका इसको ब्याए हुए जी? इसको 15 दिन हुए हैं अभी। अच्छा जी। कटड़ा नीचे है जी। 15 किलो दूध है अब। मतलब पी किल्ड पे अभी गई नहीं है ये? अभी नहीं गई सर। तो दोस्तों अब हम एक और भैंस सर की कवर कर रहे हैं लेकिन ये सेल के लिए नहीं अवेलेबल है। तो सर आप मुझे इस भैंस के बारे में बताएं। ये बाखड़ी है जी अभी ये 5 महीने की गब्बन है जी। ये सुरेंद्र सनसनीवाल है, भिवानी से, वहाँ से लेके आए थे इसको। इसने 17 किलो दूध दिया हमारे पास। 4 दांत झोटी है ये दूसरे लैक्टेशन में। सर बताएंगे कितने प्राइस में मिली थी आपको ये? 1,02,000 की लेके आए थे जी। ठीक है। तो सर इसने अच्छा दूध दिया आपके पास? 16-17 किलो दूध दिया सेकंड लैक्टेशन में जी। तो दोस्तों मैं आपको सर का एक बहुत ही शानदार काफ आपको दिखाना चाहूँगा और इसकी जो थनों की लोकेशन है आप वो भी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं कंपटीशन में इस पे काफ़ी कवर किया जाता है कि जो लेवटी का आकार है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सर ये कितने महीने की हो चुकी है सर? ये 1 साल 6 महीने की होगी जी। ये सर कौन से सीमन का काफ है सर? ये रेडू सीमन की है जी। रेडू की? हाँ जी, रेडू की जी। तो आप देख सकते हैं एक शानदार हम काफ देख सकते हैं। सर इसकी मदर का कितना रिकॉर्ड रहा था आपके पास? इसकी मदर का 21 किलो के करीब दूध दिया। 21 किलो 200 ग्राम। 21 किलो 200 ग्राम। तो बहुत ही शानदार है। जो इसकी सींग की क्वालिटी है वो भी बहुत शानदार है। वो पास से कवर करें तो आप देख सकते हैं जो इसके सींग है बहुत ही शानदार। सर मैं जानना चाहूँगा कि आप सारे हरियाणा से भैंसे लेके आते हो, पंजाब से भी लेके आए हो, तो सर किस प्रकार पशु खरीदने चाहिए इसके बारे में आप नए पशुपालकों को जरूर बताएं सर। सर सबसे पहले तो भैंस की चुवाई जो करते हैं हम 3 टाइम चुवाई करनी चाहिए। ठीक है। सबसे ज़रूरी बात तो यह है। उसके बाद उसको जो अडर क्वालिटी है वो अच्छे से देखनी चाहिए। जो चुवाई करते हैं 3 टाइम चुवाई करके कई बार ऐसा होता है लोग दूध रोक लेते हैं या रात को जल्दी दूध निकाल देते हैं और एक टाइम दूध लेके आ जाते हैं। तो सर आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? अभी आपके साथ भी कोई धोखा हो गया हो, किस प्रकार हुआ हो? नहीं सर ऐसा अभी तक तो हुआ नहीं, लेकिन हम 3 टाइम से दूध फालतू ही निकालते हैं। 4 टाइम दूध निकालते हैं हम तो, जो भी भैंस लेके आते हैं। तो सर ने एक बहुत अच्छी बात की, एक तो 3 से 4 टाइम आप मिल्किंग करें। तो अडर की क्वालिटी आप कैसे देखते हो कि कैसी होनी चाहिए अडर की क्वालिटी? अडर की क्वालिटी एक तो भैंस का जो थन होता है उसमें गैप अच्छा होना चाहिए। जो अडर है वो पीछे की तरफ होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आप यहाँ पे हमारे साथ भैंस खड़ी है तो आप देख सकते हैं अडर की क्वालिटी हम इसको बहुत अच्छी मान सकते हैं। और जो थनों का स्पेस है बहुत ही शानदार है और थनों का साइज़ है, जो टीथ लेंथ है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और सर इसके अलावा जो नए पशुपालक हैं उनको किन बातों का और ध्यान रखना चाहिए अपने एक्सपीरियंस से? सर आप बताएं, आपको कितना समय हो चुका है इसको काम करते हुए?
सर ज़्यादा टाइम तो नहीं है, 7-8 साल से कर रहे हैं हम ये काम। 7-8 साल सर बहुत होते हैं, तो फिर भी सर बताएं आप किस प्रकार उनको देखते हैं? जैसे सर भैंस का दूध निकालते हैं तो सबसे पहले दो जो अगले थन होते हैं दोनों, उनको एक साथ दूध निकालना चाहिए। उससे पता लग जाता है भी किसी थन में, फिर उससे पिछले थनों का दूध निकालना चाहिए। उससे ये पता लगता है भी किसी थन में दूध नहीं कम है या उसमें जो फुहारा है उसका पता लग जाता है। तो वो जो अगले थनों का मतलब जितना दूध होता है वो पूरा निकल जाता है। तो सर मैं एक बात और जानना चाहूँगा, बहुत सारे जो नए पशुपालक हैं वो ये सोचते हैं कि हम एक बाखड़ी भैंस ले लें, या हम वो सोचते हैं कि एक अच्छे दुधारू भैंस की कट्टिया ले लें। तो आप बताएं भी किस प्रकार नए पशुपालक को फ़ायदा है, उनको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए? सर बाखड़ी भैंस में और कड़ड़ी में कोई बेनिफिट नहीं है। ठीक है। बाखड़ी भैंस होती है जो भी है, चाहे कोई भी वो है, बाखड़ी भैंस या तो उसमें कोई अवगुण होगा तब उसको बाखड़ी भैंस को देगा, या फिर अगर जो अच्छी क्वालिटी की बाखड़ी है वो कोई नहीं बेचता, कोई सेल नहीं करता उसको। ठीक है। अगर जो कठड़ी होती है, चाहे झूठ बोल लेते हैं, या हमने खुद देखा हो उसके पास भी, हाँ इसका टिक्का है, जैसे कोई भी देसी जोटा होता है वो सींग खुंडा हो गया उसका, कह देते हैं इसकी माँ ने इतना दूध निकल रहा है, इसकी माँ ने इतना दूध निकल रहा है, कोई वो हर बार फ्रॉड बता देते हैं। उसमें कठड़ी तैयार करोगे उस पर 70-80 हज़ार रुपये तक खर्चा आएगा, उसमें कोई फायदा नहीं है। यानी कि कटिया लेने में और जो दूध से हटी हुई भैंस होती है, यानी कि जो गाभिन भैंस होती है उसको लेने में कोई फायदा उसमें नहीं। बेनिफिट नहीं आएगी। आप अगर आपको रकम लगानी भी है तो आप ऐसा उसके जो कंप्लीट दूध है, जैसे बोलते हैं भी 18 लीटर है, 17 लीटर है या 12 लीटर है, उसको उसके मालिक के खुंटे पे ही देखो जगह के, भी उसका 4 टाइम दूध निकाल लो, भी वो 12 लीटर दे रही है या 10 दे रही है, 14 दे रही है, उसको वहीं दे के जो उसको रकम देनी है, या कहते भी इसको 4 दिन है आगे दूध बदेगी, वो उसमें कोई वो नहीं है भी आगे जाके दूध बदे ना बदे। मालिक के खुंटे पे देखो, उसको 4 टाइम देखो, 5 टाइम देखो, ठीक है। उसमें वो बेनिफिट है कि जो मालिक बोल रहा है वो सच बोल रहा है। अगर उसमें रकम 5,000 फालतू भी लग जाए तो उसमें कोई मालिक को घाटा नहीं है, ना बेचने वाले को घाटा है ना लेने वाले को घाटा। तो सर मैं एक बात और जानना चाहूँगा, जैसे आजकल सीमन का यूज़ काफ़ी होने लगा है, तो बताएं कि आप कौन सा सीमन यूज़ करते हैं और कौन सा यूज़ करना चाहिए, किसका आपको रिजल्ट अच्छा मिला है? सर मैं तो ये बोलूँगा जो सरकारी सीमन है, सबसे ज़रूरी तो है कि हम सरकारी सीमन ही यूज करें। ठीक है। जो बोलते हैं ये इतने करोड़ का जो टायर ऐसे है, कोई किसी का क्वालिटी, कोई किसी का कट्टू अच्छा नहीं आता। ये भी देख लो आप, आपको मैं दिखाऊंगा सरकारी सीमन के जो बच्चे हैं, यहाँ पे आप खुद देख लेना, या फिर जो अपने पास है, जो अपने पास गांव में जो है किसी के पास अच्छा खड़ा है, या फिर उससे क्रॉस कराओ पाए। कई बार भैंस उससे टिक्के से नहीं टिकती तो उसकी आई जोटे से करवा सकते हैं, अपने जो अच्छा खड़ा है, अच्छा रिकॉर्ड का खड़ा है। तो सर फिर कुल मिला के ये कैसा धंधा है, भी आपके हिसाब से फायदे का धंधा है या नहीं है, इसके बारे में आप हमें बताएं सर। सर फायदे का धंधा तो ऐसे है, अगर फैमिली का सपोर्ट है वो सही मिले, और जो मैनेजमेंट है वो हम नॉर्मल तरीके से चलें। नॉर्मल तरीके से नॉर्मल तरीके से, जैसे ज़्यादा बोलते हैं अभी इतनी डाइट देनी है, इतने कैल्शियम देने हैं, इतने प्रोडक्ट देने हैं, ये करना है, उसमें कुछ नहीं है। हम नॉर्मल तरीके से, नॉर्मल एक भैंस को नॉर्मल तरीके से नॉर्मल डाइट दें, चाहे उसको खाड़ हो गया, चक्कर हो गया, जो भी सिस्टम है वो उसको नॉर्मल हिसाब से दें। उसको दूध देखें भी इतना लीटर दूध दे रही है, अगर 12 लीटर दूध दे रही है उसको तो 3 या 4 किलो वो देना चाहिए बांड उसको, उसी हिसाब से वो दूध बढ़ेगी। अगर ठीक है फालतू दूध दे रही है तो उस हिसाब से उसकी खुराक बढ़ा दो, उस हिसाब से वो बेनिफिट में रहेगा। ये नहीं अगर 8 किलो दूध दे रही है और 10 किलो उस पर बांड पड़ रहा है, वो तो फिर घाटे में है, काटे वाला काम है। घाटे वाला काम। तो सर जैसे मैं आपकी देख रहा हूँ, कई भैंसें आपकी 20 लीटर वाली भी है इनमें, तो उनको कैसे डाइट आप करते हो सर? सर जैसे 20 लीटर वाली भैंस है, उसको हम 8 किलो बांड खिलाते हैं। 8 किलो वाट खिलाते हो? मात्र 8 किलो? हाँ मात्र 8 किलो। नॉर्मल जैसे बूस बरसीन वो खा रही है, उसको 3 टाइम बूस ये खाएंगी घास, और 2 टाइम उस पर अनाज ये गिरेगा बूस पे। और सर इसके अलावा सर आप जो खड़ है वो किस मात्रा में डालते हैं इनको? जैसे उसको हम इकट्ठा पिछवा लेते हैं अनाज को, ठीक है। तो उसको एक टाइम पका के बांड, एक टाइम वैसे नॉर्मल सूखा। तो सर ने अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस शेयर किया है, कि उम्मीद है कि आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक भी करें और शेयर ज़रूर करें, ताकि किसी पशुपालक का फ़ायदा हो सके। अगर आप हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो।